सुबह के 5:30 बजे ही है, ठीक है। तो अभी भी चल रहे हैं भाई, देखो स्टेज में भी देखो मेंबर आ रहे हैं भाई क्लास में, ठीक है। तो देख लो भाई कितना एक नंबर का बना रखा भाई इन्होंने। तो अभी देख लेंगे भाई, क्लास में दिखाऊंगा आपको, देखो क्लास में भी दिखा दूँगा। और ये है भाई देखो क्लास, अभी थोड़े कम क्योंकि मॉर्निंग में बारिश चल रही है ना। तो ये देखो भाई क्लास है ये अपनी, ये देखो भाई, ठीक है। तो गाइस भाई अभी क्या है, तो मैं भाई मित्रों अभी क्लास भाई ख़त्म कर ली, ठीक है। तो अभी देख रहे हो भाई मौसम कैसा हो रहा है भाई, देख रहे हो ना भाई बारिश आ रही है, ठीक है। तो देख लो भाई कैसा मौसम बिल्कुल ख़राब हो रहा है भाई, शहरों का नहीं देखोगे ना तो मौसम भाई बिल्कुल देख लो, ऊपर बादल बूदल देखो सब देख लो भाई, ठीक है। तो भाई मौसम ख़राब हो रहा है। तो दोस्तों भाई अभी क्लास ख़त्म कर ली, तो अभी भाई 2 क्लास और बची हैं भाई दिन की। तो गाइस अब चलता हूँ भाई घर की तरफ, कर लेता हूँ ब्रेकफास्ट जाके। तो भाई फिर खाना खुना बनाऊँगे भाई, अपने दिन का शेड्यूल भाई यही रहेगा। तो मित्रों आज का जो भाई अपना सफ़र है यहीं पर ख़त्म होता है, ठीक है। तो मिलता हूँ आपको भाई एक नेक्स्ट न्यू व्लॉग में। तो भाई तब तक के लिए भाई अपना ख्याल रखिएगा। सभी को भाई राम राम, जय माता की, आपका दिन शुभ हो भाई।